आमतौर पर हर किसी को कभी न कभी खांसी जैसी समस्या होती है। वैसे खांसी दो प्रकार की होती है, एक तो सूखी खांसी और दूसरी बलगम वाली खांसी। हालांकि बलगम वाली खांसी में सफ़ेद या पीले रंग का बलगम बनता है, लेकिन सूखी खांसी में किसी तरह का बलगम नहीं बनता। सूखी खांसी के दौरान ऐसा लगता है जैसे गले में कुछ अटका हुआ है। हालांकि दवाइयों से इसका इलाज किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए घरेलू नुस्खे ज़्यादा कारगर बताए गए हैं। चलिए हम आपको बताते हैं सूखी खांसी के घरेलू उपाय। पहला है दोस्तों शहद। सूखी खांसी में राहत दिलाने में शहद को काफ़ी कारगर माना गया है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं। सूखी खांसी होने पर गर्म दूध में शहद को मिलाकर पीने से आराम मिलेगा। इसके साथ ही खांसी की वजह से सीने के दर्द से भी राहत मिलेगी। खांसी को कंट्रोल करने के लिए 1 चम्मच शहद का दिन में 3 बार सेवन करें। तो दोस्तों जो दूसरा है वो है तुलसी। तुलसी के पत्ते सूखी खांसी को दूर करने का रामबाण इलाज है। इसके लिए तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर इसमें छोटी सी चीनी डालकर रात में सोने से पहले पीना चाहिए। इसके अलावा चाय बनाते समय तुलसी के पत्ते चाय में ज़रूर डालें, क्योंकि तुलसी की गरम चाय की चुस्की लेने से भी आप सूखी खांसी में राहत पा सकते हैं। दोस्तों तीसरा है हल्दी। हल्दी का इस्तेमाल कई स्वास्थ्य समस्याओं में कारगर है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी गुण पाए जाते हैं। 1 चम्मच हल्दी को अजवाइन के साथ मिलाकर 1 गिलास पानी में उबालें। जब उबलकर यह पानी आधा हो जाए तो इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर इसका दिन में कम से कम 3 बार सेवन करें। दोस्तों चौथा है वो है अदरक और नींबू। अदरक और नींबू का इस्तेमाल करके भी आप सूखी खांसी पे राहत पा सकते हैं। इसके लिए अदरक को पीसकर 1 कटोरी में उसका रस निकाल लें, फिर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे धीरे धीरे चाट लें। इसके अलावा सूखी खांसी होने पर अदरक को पानी में डालकर उबाल लें और जब पानी ठंडा हो जाए तो इस पानी को पी लीजिए। इस विधि को दिन में कम से कम 3 बार दोहराना चाहिए। ये है सूखी खांसी के घरेलू उपाय। ये घरेलू नुस्खे सूखी खांसी पर अपनाए जादुई असर दिखता है और डॉक्टर की दवाई से ज़्यादा कारगर भी होते हैं। इसलिए जब भी सूखी खांसी की समस्या हो, इन घरेलू नुस्खों को ज़रूर आजमाएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।